आप सुन रहे हैं एहसास नमशकार मैं हूँ नन्दिता वसू उमीद करती हूँ आपको मेरा लिखना और मुझे सुनना पसंद आ रहा होगा अगर हाँ तो मेरे चानल को सब्सक्राइब करियेगा जरूर लाइक देने से मेरी होसला अवजाई होगी और आपके कमेंस हमेशा से यह खास रहेंगे तो सुनाने जारी हूँ आज मैं एक मॉडन कवीता कितना बुरा लगता है कितना बुरा लगता है जब कोई मैसेज देखकर भी रिप्लाय नहीं करता बुरा लगता है जब कोई अपने किये वादों को भूल जाता है कितना बुरा लगता है जब कोई मैसे पहले मिलने के बहाने ढूरता था और बात करने से भी कत्राता है पहले दो मिस्कॉल से तुरंट कॉल बैक आ जाता था अब या तो फोन कड़ जाता है या नॉन रीचिबल सुनकर दिन निकल जाता है हाँ नई है जिन्दगी नए है रास्ते नए है तुम्हारे साथी भी शायद ओल्ड इस गोल्ड ये तुम्हें नहीं समझाता है कितना बुरा लगता है जब कोई मैसेज देखकर भी रिप्लाइ नहीं करता तुमसे मिलते रहने के लिए कई रिश्टों को नारास किया था कैसे बताओ तुम्हारा मैंने कब कहां कैसे और कितना इनतजार किया था तुमसे मिलते रहने के लिए कई रिष्टों को नाराज किया था कैसे बताओं तुम्हारा मैंने काप कहा कैसे और कितना इंतजार किया था देखो मेरा प्यार आज भी तुम्हारी पसंद और नापसंद को समस्ता है देखो मेरा प्यार आज भी तुम्हारी पसंद और नापसंद को समझता है तुम्हारा पसंदीदा गाना फूलों के रंग से दिल की कलम से दिन में कई बार सुनता है हाँ गालों में जुरियां भी आ जाएंगी बालों में सफेदी भी चा जाएगी हाँ गालों में जुरिया भी आ जाएंगी बालों में सफेदी भी चा जाएगी पर ये किसने कह दिया कि वक्त के साथ प्यार भी पुराना हो जाता है कितना बुरा लगता है जब मुझे बार बार एक बात याद दिलानी पड़ती है कितना बुरा लगता है जब मुझे बार बार एक बात याद दिलानी पड़ती है तुम्हारी कई हुई तुम्हारी बाते तुम्हें समझानी पड़ती है ये बात अलग है कि समझ के भी ना समझ बने रहते हो वो 90's की लव स्टोरी को 21 वी सदी की तरह ट्रीट करने लगते हो ये बात अलग है कि समझ के भी ना समझ बने रहते हो वो 90's की लव स्टोरी को 21 वी सदी की तरह ट्रीट करने लगते हो अब मैंने बुरा मानना बन कर दिया है तुम्हें तुम्हारे हाल पर छोड़ दिया है हकीकत में तुम्हारी बेरुटी पर हसी आती है तुम मुझे बिल्कुल भी डिजर्ब नहीं करते तुम मुझे बिल्कुल भी डिसर्व नहीं करते मेरे प्यार को ये बात ज़रा देल से समझाती है आपको ये मेरा नय अंदास च़रूर पसंद आया होगा फिर मिलते हैं बहुत जलंद कुछ नया और खास लेकर अलविदा